टेक पॉइंट क्लासेस में आप लोग का स्वागत है। जो रेलवे के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है इसमें, और पूरा वीवीआई और एमसीक्यू क्वेश्चन है। आप लोग इस वीडियो के एक बार ज़रूर देखें। अगर अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए मैं क्वेश्चन नंबर 79 से शुरू करने जा रहा हूँ। मनुष्य में छोटी आंत के दीर्घ रोम की कुछ विशेषताएं नीचे दी गई हैं, उसको दर्शाइए। इसका सही उत्तर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य नहीं माना जाता है? इसका सही उत्तर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, समान स्थितियों में अम्ल की प्रक्रिया से अमाशय के आंतरिक भाग की रक्षा कौन करता है? इसका सही उत्तर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी आकृति मानव शरीर में यकृत गुलाबी यकृत के रूप में दर्शाई गई है कि सही स्थान को दर्शाती है? दिया गया व्यक्ति आपके अर्थात पाठक के सम्मुख है। इसका सही उत्तर डी, आकृति तीसरा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा अंग ग्रंथि नहीं होता है? इसका सही उत्तर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भोजन के पाचन में कौन सहायता करता है? इसका सही उत्तर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिलान कीजिए। इसमें कौन सा सही है? इसका सही उत्तर बी। ये इसमें एक और चैप्टर आ गया है, श्वसन तंत्र, जो बायोलॉजी का बहुत इम्पोर्टेंट चैप्टर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वायवीय श्वसन क्या कहलाता है? इसका सही उत्तर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रक्रिया के दौरान ऊष्मीय ऊर्जा का निर्माण कौन करता है? इसका सही उत्तर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से क्या श्वसन तंत्र का भाग नहीं है? इसका सही उत्तर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्वसन में पहला चरण ग्लूकोज में विघटन होता है।
इसका सही उत्तर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्वसन तंत्र से संबंधित विभिन्न रोग किस प्रकार के प्रदूषण के कारण होता है? इसका सही उत्तर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वयस्क मनुष्य विश्राम के समय प्रति मिनट कितनी बार सांस लेता है? इसका सही उत्तर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए गया चित्र मनुष्य में श्वसन तंत्र का एक भाग दर्शाता है, वो कौन सा? विकल्प ए और बी की सही लेबलिंग और बी के फलन को दर्शाता है। इसका सही उत्तर ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, समान श्वसन के दौरान जब हम सांस छोड़ते निःश्वसन है तो क्या कहलाता है? इसका सही उत्तर ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, समान श्वसन में अंदर जाने और निकलने वाली वायु की मात्रा को किस रूप से जाना जाता है? इसका सही उत्तर डी। ऐसे क्वेश्चन पाने के लिए आप लोग चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।